तो हे गाइस, आज की वीडियो में बताने वाले हैं कि आप मीम्स वीडियो को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी इजीली तरीके से। तो गाइस, मैं आपका कीमती समय ना वेस्ट करते हुए वीडियो को कर देता हूँ स्टार्ट। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे ही क्रोम ब्राउज़र ऐप को ओपन कर लेते हैं, आपके सामने पर कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाता है। यहाँ सर्च गूगल और टाइप पर क्लिक करना है और यहाँ आपको सर्च में लिखना है माई इंस्टेंस, लिख करके सर्च करना है। और आपके सामने पे यहाँ पे कुछ बहुत सारे ऐप आपके सामने पे आ जाता है। और यहाँ पे जो सबसे पहला वाला जो ऐप आपको दिख रहा है माई इंस्टेंस लिख करके, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वहाँ पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके ट्रेंडिंग मीम्स आ जाते हैं, ठीक है ना। और यहाँ से आप मीम्स को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एक दो को मैं आपको आवाज़ करके सुनाता हूँ कि किस तरह से मीम्स है। My name is Andrew. तो गाइस, रही बात डाउनलोड करने की, तो गाइस आप किस तरह से इस मीम्स को डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी इजीली तरीके से। तो आपको कुछ करना नहीं है। तो मैं ये वाला और ये दूसरा वाला जो है मीम्स को डाउनलोड करता हूँ। तो किस तरह से करना है आइए मैं बतलाता हूँ। तो गाइस, यहाँ पे आपको यहाँ पे तीर वाला ऑप्शन दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे तीर वाले पर क्लिक करेंगे गाइस, तो यहाँ पे आपको VN भी आ जाएगा, फाइल भी आ जाएगा। आप जिसमें डाउनलोड करना चाहते हैं तो वहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं VN में कर लेता हूँ, सेफ्टी रहेगा। जब मैं एडिट करूँगा तो यहाँ से तुरंत उठा लूँगा, ठीक है ना। तो VN पर मैं क्लिक किया। जैसे मैं VN पर क्लिक किया गाइस, तो यहाँ पे आप म्यूजिक वाले में सेव करना चाहेंगे या इफेक्ट वाले में। तो मैं इफेक्ट वाला में सेलेक्ट करना चाहता हूँ। जैसे इफेक्ट में क्लिक किया तो इस तरह का इंटरफेस हो गया। यहाँ पे न्यू 3 है, माई साउंड 28 को है। तो न्यू जो है ना, उसमें क्लिक करता हूँ, ये सेव हो जाता है। चलिए मैं आपको